ಶಿಲೆ ಶಾ

शेष यस्मिन् निदं प्रोतमशेषमोतम् पटो यदा तन्तुवितानसंस्कार येष संसारधरु पुराण येष संसारधरु पुराण पुष्पफले कर्मात्मकः पुष्पफले प्रसूये

जो इस परमात्मा में संपूर्ण जगत में संपूर्ण महत्व है कैसे कहते तंतु पता। तंतु का तंतु के विस्तार में स्थित ही पत तंतु के विस्तार में स्थिति है जिसकी ऐसा पत है है तंतु के विस्तार में ही स्थिति है जिसकी है यह समझना है यह यह संसार तो पुराणों में राजाओं संसार रूप अक्षुण है परमात्मा का पुष्प बलप्रसूत कर्म रूपी पुष्प पर और फलों को संसार पुष्प और फल पर को उत्पन्न है ये को। ये ही करते पुष्प कर्म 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 को भी उत्पन्न करता है यह संसार ठीक है ना कर्म ये कर्म का पुष्पक क्या है कर्म है फल क्या है सुख रख इनको करना पड़ता है यही उसी के अनुसार ही मनुष्यों का यह संसार फल देता रहता है देखिए ठीक है

हर धर्म आपने भी आसान जिसका मौत है वीज है बुनियाद पाप मूल है वासना प्रयोग ना नादानी प्रकार तीन गुण इसके नाल प्रकार ना प्रकार माने ये जड़ होते हैं ना नीचे आ गए देख के चलें ना ठीक बात ऊपर तस्मा

तंतु के विस्तार में स्थिति है जिस की ऐसा पट होता है तंतु यथा दर्भ विश्व होता है जैसे इसमें विश्व संपूर्ण है दीर्घ तंतु दीर्घ तंत्र में जैसे संपूर्ण पट है। नहीं पटम तिर है ना जैसे में प्रकार अच्छा पट तंतु मेंंतु ऐसे तंतुओं में दीर्घ तंतुओं में और तेड़े तंतुओं में पट होता है उसी प्रकार विश्व यह संपूर्ण जिसमें एवं होता भूत समि समिस्वरूप विश्व विश्व जगत यह संपूर्ण जगत अविध्या के द्वारा आत्मा में अस्त है अच्छा वृक्षारोपण जीव से कर्तृत्वादी संसार है यहाँ पर वृक्षारोप किया विश्व आत्मा में अभ्यस्त है जीव से संसार हेतु जीव के कौन कर्तृत्वादी संसार का हेतु अतः

वो जो कांड होता है ना पेड़ है जैसे ओस होता है गन्ना होता है उसके कांड में खाली खोर होते हैं तीन शाखा होते हैं समझो तीन नाल जैसे निकले हुए नाल बोलते हैं ना जो स्कंद फिर खोड़ी खोड़ी उसको खोड़ निकल जाए और पंच स्कंद पांच उनकी शाखाएं हैं पंच पंचरस प्रवृत्ति प्रसूति उसमें

और दो जीव और ईश्वर इन दोनों का घर था जिसमें जहाँ पर वास करता है त्रिवल कला और त्रिवल कल वल उसके ऊपर वह जो छाल होती है ना छाल है ना ये वलकल है तो कौन कौन से त्रिवल है जिसके वल कल है दो फल है दो फल वाला प्रविष्टा

जीव परमात्मा और मिलाने स्वयं दो जीव और परमात्मा का यह आश्रय है ना अजरा में एक ऐसा रहा है, है। शतमूला शतमापरिता वासना मूला जैसे जो कड़ा ऊपर एक मूल वासना वासना को भी मूल है जिसकी ऐसा है अक्षर त्रिकंड का अनंत का त्रयोगना हां नारानी प्रकंडा है इसलिए तीनों गुण विनाग प्रकांड है जिसकी कोड हम ही कोड स्कंद भी एक स्कंद का खाना होता है ना और उसके प्रकार में कौन समझे तीन समझे तो उसके सम्झे, सम्झे। और पंच स्कंध है खाना तो पा तीन कांड माने तो जो विभाजन कर चल जाए इसमें कोड की और दूसरा स्कंद स्कंद अर्थात खांदा होता है तो बड़ी शाखा है समझो जिससे दूसरी शाखा होती है स्कंद जहाँ पर राजा है ऐसे तीन स्कंद है दो हाथ है तो शाखा है लेकिन ये तो स्कंद हो गया ना तो जोड़ तीन है पांच स्कंद है और तीन कांड है पंच होता है, है ना पांच भूतें जिस संसार के पांच स्कंध है पंचाशा शब्द पांच रस शब्द स्पर्श इत्यादि विषय तेषाम प्रवृत्ति ने उनकी प्रवृत्ति जिससे हो ऐसा यह संसार का लक्षण है कि इससे पांच रस निकलते ये पांच विषय दश च एकादश शाखा दशाई का शाखा ग्यारह इंद्रिया ये जिसकी शाखा है दो हो सुवर्ण दो पक्षी ओंकार का जीव और परमात्मा का जो घर है दोयो सुपर्ण हो जीव परमात्मा हो निर्णम इसमें रटा है इस वृक्ष में त्रेणे वलकर तीन वलकर है जिसके कौन से त्वचा वार्ता वित्त

फल हम एकम फल हम अदंती इसका कोई एक फल ग्रहण करते हैं सब दुखात्मक फल खाते हैं इस दूसरे अरण्यवासा तो है केवल अरण्य में रहने वाले हंस जो तत्व मनुष्य है गे एकमति फल हम दूसरे मुक्त रूपी फल का सेवन करते हैं जो पुरुष एकम देह लक्ष्य मायाव जो, जो देहा है मायावपी है ना बहुरूपी है उसको वेद है उच्च धीर में तो उच्च और तो द्वारा यूं जानता है सभी एकदम जानती है अर्थात वेल के अर्थ को जानता है जो मुक्ति होता है वो तो मुक्ति भर का सेवन का तेरे दिन जो कोई इस देवनुक्षोभ को माया में ऐसा समझता है वही वास्तविक जानता है दूसरे वास्तविक को नहीं जानते है। ठीक है ठीक आ रहे हो तो गुरु इच्छा करते हैं चाहते हैं उनको कहते हैं गुरु रहा काम ना काम ना ग्रामीण चाहा ग्रास्ता ग्राम में विचलन करने वाले ग्रास्तर असुराख्यसे कम बलमुक्खा मदद की ये सुरक्षा के एक बल को ककास अवगत परिणामतः परिणाम तथा सर्वाधिक भी परिणाम से सर्वाधिक भी दुखभरा होने से हमसावे इतनो हरन्यासर हंस विविक में रहने वाले सन्यासिनाधे कम बलम सुखमदद के सन्यासी भी दूसरे एक का सुख का सेवन करते हैं ठीक है एक ओम दूसरा कौन सा फल है एक जो परम अच्छा मुख्य रूपी सुख रूपी फल का या सुख दुख सेवन करते हैं दूसरे दूसरे फल का सेवन एकम परमात्मा नम मायामयम एव जय गुरुदेव कृपा में एक परमात्मा कोई ही माया में ही है बहु रूप वाला माया में ही परमात्मा बहु रूप होता है ऐसे ही जानता गुरु जी गुरु उनके द्वारा कृत्वा जान करके समझ यो वेद सवेद तत्वार्थ वेदम तत्वार्थम वेदम जो जानता है सब माया में है वही वास्तविक तत्व के आत्मा को जानता है दूसरा कोई नहीं जानता तो हम चाहिए हम न्यायत्व कर्तव्यत्याग सर्वमुसाधन तेजी किया तो भी यह हम न्यायत्व ऐसे जानकर कर्तव्यत्याग सम कर्तव्यत्याग होकर

बुद्धिमान पुरुष शीतिय न विद्या को ठारे न तीक्ष्ण कर तीक्ष्ण को ठार के द्वारा है जीवाशयम अप्रवश्य एक नहीं जीवाशय का लिंग उसको तोड़ करके उसका बाग करके अप्रमत्तसन आत्मान संप्रद्या और होकर के आत्मा को प्राप्त करे है ना mm. आत्मा को प्राप्त करे तेज़ जो, जो आपने उठा ली थी ना ज्ञान उसको भी छोड़ ज्ञान भी छोड़ देता है इतना बेहतर है ऐसी साधना करता है जो के लिए कहते थे एकांत भक्तिया एकांत भक्तिया है ना शीतेन तीक्ष्ण ज्ञान पता एकांत भक्ति के द्वारा तीक्ष्ण करी हुई जो ज्ञान रूपी कुठार है उसी ज्ञान रूपी कुठार से स्वतंत्रता तो व्ञान भक्ति अथवा एक दोन ऐसा करिए एकांत भक्ति के द्वारा तीक्ष्ण किए कुठार के द्वारा अथवा अलग अलग करिए ज्ञान तीक्ष्ण किए ज्ञान के द्वारा और गुरु के भक्ति के द्वारा इन दोनों में स्वतंत्रता संबंधित अलग इनके माध्यम से उपाधि रूपी त्रिगुणात्मक लिंग शरीर को तोड़कर संबंध और परमात्मा को प्राप्त करके पतवस्त्र साधन त्यज तत्पश्चात है न साधन साधन को छोड़ी थी या आप सब साधना के ज्ञान को प्राप्त करके अविद्या को दूर करके साधन साधन छोड़ता है सत्या त्यज धर्माधर्म न्यज लेकिन अंतिम तक यह न्यूश तत्ज है ना जिसने आपने इस सब का त्याग किया उस ज्ञान को भी छोड़ो अर्थात निर्विकार होकर अखंड नवा माता भक्ति करके रहना चाहिए इस स्थिति आने के लिए अब तो कुछ दिन प्रयास करिए फिर बाद में पढ़ लिया शांति शांति